अगर आपकी गाड़ी में P0303 फॉल्ट कोड आ रहा है तो सिलेंडर 3 मिसफायर हो रहा है। इसको इग्नोर करना मतलब इंजन डैमेज को इनवाइट करना। 5 इम्पोर्टेंट पॉइंट। 1. इसका मतलब है सिलेंडर 3 कॉम्बशन सही से नहीं कर पा रहा। 2. सिम्टम्स, इंजन वाइब्रेट करेगा, पिकअप कम होगा और चेक इंजन लाइट बार बार जलेगी। 3. कॉजेज, खराब स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल या ब्लॉक्ड फ्यूल इंजेक्टर। 4. कंप्रेशन कम होना, वाल्व इशू या वैक्यूम लीक भी रीजन हो सकते हैं। 5. सॉल्यूशन, स्पार्क प्लग कॉइल बदलो, इंजेक्टर क्लीन करो और कंप्रेशन टेस्ट जरूर करो। तो दोस्तों, ये था P0303 फॉल्ट कोड का क्विक सॉल्यूशन। क्या आपकी गाड़ी में कभी सिलेंडर 3 मिसफायर हुआ है? कमेंट में बताओ और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।